ये जो व्हाइट वाली है ना, ये व्हाइट वाली बहुत होशियार है। इसने सारे जितना खाना दिया है ना वो सब ने अपने पेट के नीचे दबा के रखे। ये देखो देखो देखो, सब पेट के नीचे रख दिया कैसे ना, तो कोई खाए ना, ऐसे जमा कर करके खाएगी। बहुत होशियार है ये चारों में से। बहुत ज्यादा सबका छीन छीन के खुद का खाने के बाद उनका भी खा लेती है।